दोस्तों मिर्जान फोर्ट देखने के बाद अभी हम लोग डायरेक्ट विभूति फॉल्स आ चुके हैं। प्लान तो बीच में ये था कि हम लोग ओम बीच जाएंगे, बट समय की कमी के कारण हम लोग ओम बीच नहीं जा सके हैं, क्योंकि हमें बैंगलोर टाइम से वापस भी जाना है। तो इसलिए हमने ओम बीच आज स्किप कर दिया है और हम डायरेक्ट विभूति फॉल्स आ गए हैं, क्योंकि विभूति फॉल्स काफ़ी अच्छी जगह और यहाँ पर हम काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड करने वाले हैं। पानी में खूब मज़े लेंगे। यहाँ का पानी बहुत ही खूबसूरत है, वाटरफॉल भी है यहाँ पर, डुबकियाँ लगाएंगे और एंजॉय करेंगे थोड़ी देर, और उसके बाद फिर यहाँ से निकलेंगे हम लोग याना केव के लिए। तो सारे पहुँच चुके हैं, हमारी बस यहाँ अभी जस्ट थोड़ी देर पहले पहुँची है। और ये है विभूति फॉल्स का एंट्रेंस, जहाँ से हम विभूति फॉल्स वाटरफॉल्स की ओर जाने वाले हैं और वहाँ जा कर के पानी के मज़े लेंगे, एंजॉय करेंगे और फिर आगे की ओर बढ़ेंगे। चलते हैं दोस्तों अंदर, देखते हैं कि विभूति फॉल्स का नज़ारा कैसा है। आई होप कि काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि विभूति फॉल्स का नाम तो मैंने बहुत सुना है और आज इसके ठंडे पानी में नहा के और गोते लगा करके मज़े भी ले लेंगे। चलिए चलते हैं। दोस्तों विभूति वाटरफॉल के पास मैं पहुंच चुका हूं। यहाँ पर काफ़ी भीड़ है, चारों तरफ लोग ही लोग दिख रहे हैं। जहाँ भी देखो वो देखो सामने वाटरफॉल तो बहुत शानदार दिख रहा है। यहाँ से थोड़ा और नज़दीक आके देखता हूँ। इट्स लुकिंग ऑसम।
चलो 1 2 3 कम यू अंदर जाओ अंदर जाओ तक अंदर Whatever happens, don't do not stay. Come forward. हमारा रहना चाहिए। तो आप इधर आ जाओ ना, आपको आता नहीं। फिर घूमने लगता फिर घूमने लगता फिर घूमने लगता बस जाएंगे अभी हम लोग। हाँ जाएंगे जाएंगे सब जाएंगे जिनको जिनको मर्जी।
दोस्तों भी बहुत बढ़िया लंच कर लिया हमने। अब यहाँ से निकलना है हमें याना केव के लिए और दोपहर हो चुकी है। अब याना केव जो है हमारा लास्ट जो पॉइंट है जो हम कवर करने वाले हैं। इसके बाद हम लोग डायरेक्ट चलेंगे बैंगलोर। लंच कर लिया है हमने, अब आगे करने का क्या इरादा है हमारा? याना जाएंगे, उसके बाद खाना खा लिया, अब याना जाना है और याना के बाद फिर घर भी जाना है ना? चलो चलते हैं याना।